हे गाइस, क्या आप उस व्यक्ति को जानते हैं जिन्हें लगातार 68 साल तक हिचकी आई थी। स्नेल के जो दांत होते हैं वह डायमंड से भी ज्यादा मजबूत होते हैं। एक पक्षी है जो केवल छूने से ही मर जाती है। के पूरे शरीर में एक पार्ट ऐसा है जिसमें ब्लड नहीं है, उसमें हवा यानी कि ऑक्सीजन भरा हुआ है। तो इस वीडियो में आप कुछ ऐसे ही माइंड ब्लोइंग फैक्ट्स को जानने वाले हैं। तो मेरा नाम है हिमांशु राज और आप देख रहे हैं टेक्नो फैक्ट्स चैनल। तो स्टार्ट करते हैं। फैक्ट नंबर 1, एक व्यक्ति जिसका कि नाम चार्ल्स ऑसबॉर्न था, इन्हें लगातार 68 साल तक हिचकी आई। इनके पूरे जीवन काल में लगभग 430 मिलियन हिचकी आई थी। अगर हमें 1 से 2 बार हिचकी आती है तो कैसा अंदर ऑकवर्डनेस लगता है, लेकिन ये जो चार्ल्स ऑसबॉर्न है इन्हें लगातार 68 साल तक हिचकी आई थी। चार्ल्स ऑसबॉर्न का नाम गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड में दर्ज किया गया है। फैक्ट नंबर 2, एक जिराफ जो कि टॉलेस्ट मैमल ऑफ द अर्थ कहा जाता है, ये एक दिन में मात्र 1 घंटे सोते हैं। फैक्ट नंबर 3, जब हम जन्म लेते हैं तो सिर्फ काला और सफेद ही देख पाते हैं। नवजात शिशु की देखने की क्षमता उतनी नहीं होती है जितने की बड़े लोग देख सकते हैं। उनकी देखने की क्षमता में सुधार एक लंबी प्रोसेस है। जब कोई बच्चा बोलना या चलना धीरे धीरे सीखता है, उसी प्रकार देखने की क्षमता भी धीरे धीरे बढ़ती है। फैक्ट नंबर 4, दुनिया का सबसे पुराना और बूढ़ा पेड़ मेथुलिसा नामक है। ये पेड़ ग्रेट ब्रिस्टल कोन पाइन प्रजाति का है। ये पेड़ पिछले 4852 साल पहले ही झंडा गाड़ चुका है। सिकंदर के विश्व विजय से लेकर अंग्रेज और स्पेनिश की दुनिया हथियार अभियान से सब इसके सामने हुआ। फैक्ट नंबर 5, ये तो आप जानते हैं कि औरतों के बाल पुरुष से ज्यादा लंबे होते हैं, लेकिन पुरुष के जो बाल होते हैं वो औरतों के बालों से ज्यादा जल्दी बढ़ते हैं। फैक्ट नंबर 6, एक हाथी जो होता है उसका बच्चा 5 साल तक अपनी माँ का दूध पीता है। फैक्ट नंबर 7, रेगिस्तान का जो मेंढक है वो 1 साल में 11 महीने अंदर रहता है, बारिश होने पर ही वो बाहर आता है। फैक्ट नंबर 8, आप हेडफोन का उपयोग तो करते ही होंगे, लेकिन क्या आपको पता है हेडफोन को लगातार उपयोग करने से आपके कान खराब भी हो सकते हैं। अगर हम 1 घंटे तक लगातार हेडफोन को यूज करते हैं तो हमारे कानों में बैक्टीरिया की संख्या 700 गुना ज्यादा बढ़ जाती है। लाउडनेस आवाज सुनने से हमारे कान खराब भी हो सकते हैं। आवाज की लाउडनेस को डेसिबल में नापा जाता है। अगर हमारे कानों में 85 डेसिबल से ज्यादा आवाज जाएगा तो हमारे कान खराब भी हो सकते हैं। अपने फोन में 60% वॉल्यूम बढ़ाते हैं तो वह 70 से 75 डेसिबल के बीच में होती है, और फुल वॉल्यूम बढ़ाते हो तो वह 110 डेसिबल के बीच में होती है। तो कभी भी गाना सुनने या किसी भी कंटेंट को देखने के लिए आप 60% वॉल्यूम का ही इस्तेमाल करें। उससे ज़्यादा वॉल्यूम बढ़ाने पर आपके कान खराब भी हो सकते हैं। फैक्ट नंबर 9, टिटोनी नामक एक ऐसी पक्षी है जो केवल छूने से ही मर जाती है। फैक्ट नंबर 10, घोड़ा खड़ा होकर सोता है। 2 घंटे में मुश्किल से 30 मिनट ही घोड़ों को गहरी नींद आती है, लेकिन इस 30 मिनट के लिए भी ना तो वो बैठता है ना तो लेटता है। वह खड़े खड़े ही दिन भर में कई बार छोटी छोटी नींद ले लेता है। उन्हें खड़े होकर सोते समय गिरने से बचने के लिए उनके शरीर में एक खास तरह की प्रोसेस होती है। इनके हड्डियों को आपस में जोड़ने वाले लिगामेंट उनके जोड़ों को मनचाहे समय तक फिक्स करता है। इसके कारण घोड़े आराम से खड़े होकर बिना गिरे सो सकें। फैक्ट नंबर 11, आपके पूरे शरीर में एक पार्ट ऐसा है जिसमें ब्लड नहीं है, इसमें ऑक्सीजन भरी हुई होती है। वो बॉडी पार्ट आपके आंख के कॉर्निया है, जिसमें कि ऑक्सीजन भरा हुआ होता है। डायरेक्ट ऑक्सीजन एयर से ही लेता है। लेकिन आपका एक सवाल होगा, अगर कॉर्निया डायरेक्ट ऑक्सीजन एयर से ही लेता है तो जब हम नींद लेते हैं यानी कि जब हमारी आंख बंद रहती है तो कॉर्निया ऑक्सीजन कैसे लेता है? नॉर्मली क्या होता है ना, जो कॉर्निया होते हैं वो ऑक्सीजन ब्लड वेसल से भी लेते हैं और एयर से भी लेते हैं। जब हम सोए रहते हैं तो कॉर्निया ऑक्सीजन को ब्लड वेसल के द्वारा लेता है, और जब हम जगे हुए रहते हैं यानी कि जब हमारी आंख खुली हुई रहती है तो ऑक्सीजन डायरेक्ट एयर से लेता है। फैक्ट नंबर 12, ऑक्टोपस एक ऐसा समुद्री जीव है जिसके शरीर बेहद सॉफ्ट और 8 अंगों वाले मोलास्क होते हैं। उनके शरीर में एक भी हड्डी नहीं होती। फैक्ट नंबर 13, सोना के बारे में तो आपको पता ही होगा, ये काफी महंगी और कीमती होती है। यह बेहद लचीली 28 ग्राम सोना को लगभग किलोमीटर तक एक बारीक तार बना सकते हैं। फैक्ट नंबर 14, पेटीएम जो कि इंडियाज लार्जेस्ट मोबाइल पेमेंट्स एंड कॉमर्स प्लेटफॉर्म है, इसके द्वारा हम अपने पैसों को कैशलेस ट्रांसफर कर सकते हैं। लेकिन क्या आपको पता है कि यह पेटीएम का फुल फॉर्म क्या होता है? पेटीएम का फुल फॉर्म पे थ्रू मोबाइल है। फैक्ट नंबर 50, न्यूज़पेपर तो आप पढ़ते ही होंगे जिसमें तरह तरह के खबरें छपे रहते हैं, लेकिन क्या आपको पता है न्यूज़पेपर का भी एक फुल फॉर्म होता है? नॉर्थ ईस्ट वेस्ट साउथ पास्ट एंड प्रेजेंट इवेंट रिपोर्ट्स। फैक्ट नंबर 6, आजकल आप कोई भी मॉल या बड़े बड़े दुकान जा रहे होंगे तो वहाँ पे अगर आप सामान खरीद रहे होंगे तो सामान खरीदने के पश्चात आप सामान में काली सीधी लाइन जरूर देखे होंगे। वह काली सीधी लाइन बारकोड कहलाता है, क्योंकि दुकानदार बारकोड स्कैनर से तुरंत स्कैन करता है और आपको आपका बिल आता है। लेकिन यह बारकोड स्कैनर स्कैन क्या करता है? बारकोड स्कैनर बारकोड के सफेद धारी को ही स्कैन करता है, ना कि काली धारी। फैक्ट नंबर 70, अगर मैं आपसे कहूँ कि पृथ्वी पर सबसे स्ट्रॉन्गेस्ट मटेरियल कौन सा है तो आपका कहना होगा डायमंड, लेकिन यह डायमंड नहीं है। स्नेल जिसे हम घोंगा कहते हैं उसका जो टीथ होता है वह स्ट्रॉन्गेस्ट मटेरियल ऑफ द अर्थ माना जाता है। घोंगे के दांत इतने मजबूत होते हैं जितना कि एक कार्बन को प्रेशर दिया जाता है कार्बन से डायमंड में चेंज होने के लिए, वह उस हद तक की प्रेशर को बर्दाश्त कर सकता है।
यह स्टील से भी ज़्यादा मजबूत रहता है और बुलेट प्रूफ वेस्ट से भी ज़्यादा सख्त होता है, जिसके कारण यह स्ट्रॉन्गेस्ट मटेरियल ऑन द अर्थ माना जाता है। फैक्ट नंबर 18, जब आप अपनी आंखें को बंद करते होंगे तो आपको एक कलर दिखाई देता होगा जो कि ब्लैक नहीं, एक यूनिक कलर है जिसका कि नाम आइगन। फैक्ट नंबर 19 की होती है, जब आप दुकान से पानी की बोतल खरीदते हैं तो उसमें एक एक्सपायरी डेट लिखी हुई होती है। असल में वो एक्सपायरी डेट पानी की नहीं होती है, एक्सपायरी डेट बोतल के खराब होने की होती है। फैक्ट नंबर 20, चॉकलेट तो खाने में सबको मजा आता ही है, लेकिन अगर आप किसी कुत्ते को चॉकलेट खिला दे तो उसकी जान भी जा सकती है। चॉकलेट में थियोब्रोमीन रहता है जो कि किसी कुत्ते के दिल को या नर्वस सिस्टम को अफेक्ट कर सकता है। तो अगर आपको वीडियो पसंद आए तो प्लीज लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। तो मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए सी हैव अ गुड डे, टेक बाय बाय।